मेरा बस वाला घर कहाँ है? कौन सा है? ये नहीं, ये है। मेरे चॉकलेट वाला घर कहाँ है? कहाँ है? यहाँ है। मेरा जगह कहाँ है? अरे वाह, मिल गया। अरे बाप रे, मेरा घर तो गोबर का बना है। मैं इसमें जाते ही बेहोश हो जाऊंगा। मुझे अपने घर में आने दो। तुम्हारी ना हुई। तुम मुझे अपने घर में आने दो। तुम्हारी लाल हुई। तुम मुझे आने दो अपने घर में। ठीक है, पहले सब लोग लाइक सब्सक्राइब करिए।